ये बेचारी गाय माँ बनने वाली होती है और अपने बच्चे को जन्म देने के लिए गांव में जगह ढूंढने लगती है, लेकिन गाय को कहीं जगह नहीं मिलती और गाय गांव छोड़कर शहर आ जाती है। और गाय शहर आकर हर एक रास्ते में जाती और सुरक्षित जगह ढूंढती है, लेकिन बेचारी गाय को शहर में भी कहीं सुरक्षित जगह नहीं मिलती। फिर गाय परेशान होकर जंगल में आ जाती है और जंगल में घर बनाकर रहने लगती है। फिर गाय उसी घर में अपने बच्चे को जन्म देती है। कुछ दिन बीत जाते हैं और गाय का बच्चा बड़ा हो जाता है। फिर एक दिन गाय और उसका बच्चा दोनों जंगल से बाहर खेत में घास खाने के लिए जाते हैं। तभी अचानक जंगल का खतरनाक शेर बेचारी गाय के बच्चे पर हमला कर देता है। बेचारा मुन्ना मर जाता है और गाय अपने मुन्ना के पास आती है और मुन्ने को देखकर रोने लगती है। लेकिन अभी तक किसी ने लाइक